है वो चुड़ैल? अबे मेरी बीबी आ गई, भाग, चुप चुप चुप। यही छुपा के रखा है ना तुमने उसे? अरे बेबी तुम कब आई? इस सोनिया की तो मैं यहाँ कोई सोनिया नहीं है। पक्का यहाँ छुपा रखा होगा तुमने उसे। बता तेरे मालिक ने उस चुड़ैल को कहाँ छुपा रखा है? आज तो तुम बच गए, लेकिन आज अगर वो चुड़ैल यहाँ होती ना, उस सोनिया की तो मैं ऐसे मारती उसको। जेरी तू भी ऐसे मारता ना उसको, ऐसे मारती उसको मैं। बेबी मैं तो पहले से ही कह रहा था यहाँ कोई सोनिया नहीं है। चलो खाना बना के लाती हूँ तुम्हारे लिए। हाँ मेरे लिए खाना बना दो। भाई तू ठीक तो है ना? ठीक। अच्छा हुआ हम लोग बच गए, उसको पता नहीं चला कि हम पीते हैं। भाई तेरी बीवी ने बहुत मारा। चल फिर से पीते हैं। हाँ